Hello students, welcome to online class. Today I discuss about the lymphatic system. It is an important system of our body that helps to transport the material throughout the body. Now lymphatic system, a system of tubes known as lymph vessels or lymphatics and lymph nodes or lymph glands. These are the common name of the lymph tubes, lymph vessels, lymphatics and lymph nodes or lymph glands of the human body. We transport tissue fluid, it's the extracellular fluid, is a tissue fluid known as lymph, from the tissue to the blood circulation system. टिश्यू से फ्लूइड को ब्लड में पास करने वाले जो सिस्टम होते हैं वह कहलाते हैं लिम्फैटिक सिस्टम. दिस इज कॉल्ड लिम्फैटिक सिस्टम. लिम्फैटिक सिस्टम ए सिस्टम ऑफ ट्यूब्स नोन एज लिम्फ वेसल्स, लिम्फैटिक्स एंड लिम्फ नोड्स और लिम्फ ग्लैंड्स ऑफ द ह्यूमन बॉडी विच ट्रांसपोर्ट द टिश्यू फ्लूइड फ्रॉम द टिश्यू टू ब्लड सर्कुलेशन system is called lymphatic system. Now there are various parts involved in the lymphatic system. These are lymph capillaries, lymph vessels as well as lymph veins or large vessels, lymph nodes, lymph. Now first this is about the lymph capillary. Lymph capillaries are tiny tubes. These are tiny tubes like structure. This is like tiny tubes like structure which are present in the whole of the body. पूरी body parts में एक thin tube like structure present होते हैं जो कहलाते हैं lymph capillary. Lymph capillary however differ from blood capillaries. यह blood capillaries से differ होते हैं. Blood capillaries में अब कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो lymph capillaries में नहीं पाए जाते हैं. We can see that lymph capillaries however differ from blood capillaries in two way. दो तरह से अलग differ होते हैं. First, lymph capillaries are closed ended. Lymph capillaries होती हैं वह closed ended होते हैं. बस but blood capillaries have both the ends are open. दो ends open होते हैं लेकिन lymph capillaries की जो ends होते हैं वह closed होते हैं. This is the first differ from the blood capillaries. Lymph capillaries are closed ended. Now pores of the lymph capillaries are bigger in size than the blood capillaries. Lymph capillaries are porous. इसके pores होते हैं. Lymph capillaries blood capillaries के pores होते हैं. वह smaller in size होते हैं. But in case of the lymph capillaries have the larger pores. इसके pores होते हैं. वह बड़े होते हैं. So there are two ways by which lymph capillaries differ from the blood capillaries. First, lymph capillaries are closed-ended hogi, and second, lymph capillaries have a bigger pores than the blood capillaries. Now, next, lymph capillaries join to form larger lymph vessels. These lymph capillaries join together to form a large vessels, and these vessels is called as the lymph capillaries. And this is the large vessels, lymph vessels or lymph veins. Lymph capillaries join to form larger lymph vessels and lymph vessels have and these lymph vessels have the nodes at the regular intervals पर या nodes पाए जाते हैं. This is the lymph nodes. This is the lymph node. So lymph vessels have nodes at interval पर या nodes पाए जाते हैं. Now lymph vessels deliver the absorb the tissue fluid from the body and it pour into the heart. Lymph capillaries join together to form the lymph vessels. पूरे cell से tissue से लिम्फ निकल करके वह एक वेसल्स बनाते हैं, लिम्फ वेसल्स बनाते हैं, इसे लिम्फ वेन बोलते हैं. एंड दिस लिम्फ वेन ओपेंस इनटू द हार्ट. सो वी कैन से दैट द लिम्फ कैपिलरीज ऑब्जर्व द टिश्यू फ्लूइड फ्रॉम
from the tissue sides and it sink to the liquid to the heart. या heart में जाकर के pouring कर देते हैं. Now again you learnt about the lymph nodes. Lymph nodes present in the larger lymph vessels or lymph veins. So this types, this is the lymph vessels. This is the lymph nodes. This is the lymph nodes. There, the lymphocytes cells are present, which produce lymphocytes. Which produce lymphocytes. Lymphocytes कहाँ बनते हैं? तो lymphocytes के nodes में बनते हैं. Lymph nodes में lymphocytes प्रकार के lymphocytes प्रजनित होते हैं. जो lymph मतलब lymph, cytes मतलब cell. जो lymph cell को बनाते हैं, this is the lymphocytes cell. And the lymphocytes are present in the lymph nodes that produce lymphocytes. And lymphocytes is a type of agranular WBC. Is the agranular lymphocyte, agranular WBC. WBC में आप पढ़े होंगे, there are two types of WBC, granulocytes and agranulocytes. There are three types of the granulocytes, acidophil, basophil, neutrophils. Same as agranulocytes, there are two different types of the WBC, such as lymphocytes. This is the agranular WBC, this is the lymphocytes and monocytes. There are two different types of agranular WBC. And lymphocytes produces inside the lymph nodes. Now this is the lymph nodes. Now lymph. What is the lymph? Now lymph is the slightly yellowish fluid or colorless fluid that present around the cell tissue or organ and organ. यह है क्या? यह सेल के चारों ओर पाए जाने वाले लिक्विड्स होते हैं, या कोई ऑर्गन्स टिश्यू है, टिश्यू के चारों ओर पाए जाने वाले लिक्विड्स, या किसी ऑर्गन्स के चारों ओर पाए जाने वाले लिक्विड्स. दिस आर द लिम्फ. दिस आर द लिम्फ. सो दिस लिम्फ प्रेजेंट, दिस फ्लूइड प्रेजेंट आउटसाइड द सेल. सो वी कैन से दैट लिम्फ इज द एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड. दिस इज द लिम्फ. We also known as extracellular fluid because lymph present around the cell tissues and organ. So lymph present outside the cell. So we can see that lymph is the extracellular fluid या cell के बाहर रहने वाले fluid होते हैं. Now how lymph is produced inside our body? हमारे बॉडी में लिम्फ बनते कैसे हैं, कहां से आते हैं, इसे समझना है. तो सबसे पहले सपोज दिस इज द आर्टरी, व्हिच दिस इज द आर्टरी ब्लड वेसल्स इज दिस ड्राइव टू द थिन ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर. This is called capillary and this is the vein. This is the vein. This is the capillary. Here the organs are surrounded by the capillaries. Now some of the liquids can leak out from the blood vessels.
vessels or capillaries, blood vessels से कुछ जो लिक्विड होती है वह बाहर आ जाते हैं, बाहर आ जाते हैं और यह लिक्विड सिर के चारों ओर जमा हो जाते हैं, so this liquid known as lymph. यह लिम्फ कैपिलरी से ब्लड वेसल से यह लिक्विड की फॉर्म में बाहर जो आती है वह लिम्फ कहलाते हैं. अब इस लिम्फ में देयर आर दिस लिक्विड इज कॉल्ड लिम्फ. लिम्फ है नो एनी आरबीसी, नो आरबीसी, आरबीसी नहीं आने के कारण इसे कलर जो होते हैं वह रेड नहीं होते हैं, ये स्लाइटली येलोइस कलर होते हैं और कलरलेस होते हैं. नो आरबीसी, देयर आर नो एनी आरबीसी प्रेजेंट इनसाइड द लिम्फ एंड नो प्लेटलेट्स. प्लेटलेट्स इसमें नहीं होते हैं, इसे यह कोमलेशन में मदद नहीं करते हैं. नाउ व्हाट द कंटेंट ऑफ द लिम्फ, व्हाट द कंपोजिशन ऑफ द लिम्फ. लिम्फ कंटेन्स द एसिड ग्लूकोज, लार्जर प्रोटीन मॉलिक्यूल्स, लार्जर प्रोटीन मॉलिक्यूल्स एंड अदर सब्सटेंसेस प्रेजेंट इन द लिम्फ. लिम्फ में जो इसमें से ब्लड से जो आए हैं इसे टिश्यू में लिक्विड में, इसमें आपका ग्लूकोज भी हो सकते हैं, इसमें आपका प्रोटीन भी हो सकते हैं और अदर मटेरियल्स जैसे सब्सटेंसेस सिल्वर डेब्रिस हो सकते हैं. दीज आर द प्रेजेंट इन द लिम्फ. लिम्फ में यह प्रेजेंट होते हैं. नाउ दिस लिम्फ, दिस लिम्फ पासिस टू और एक्युमुलेट आउटसाइड द सेल. सेल के चारों ओर जमा हो जाती है, विच कीप द सेल मॉइस्ट, जो सेल को मॉइस्ट रखने में मदद करते हैं. सेल नहीं बल्कि टिश्यू ऑर्गन्स सभी को यह मॉइस्ट रखने में मदद करते हैं, इसे हेल्प करते हैं. विच हेल्प द सब्सटेंसेस इनटू द सेल और आउटसाइड द सेल. अब यह सब्सटेंसेस को डिजॉल्व कर करके यह सेल के बाहर और अंदर करने में मदद करते हैं. नाउ लिम्फ, लिम्फेटिक सिस्टम प्रेजेंट इन आवर बॉडी. दिस इज द हेड, दिस इज द नेक, सपोज दिस इज द ह्यूमन बॉडी. दिस इज द ह्यूमन बॉडी. नाउ दिस स्टार्ट फ्रॉम द होल ओवर द बॉडी. दिस इज द स्टार्ट एंड दिस इज द पूरी बॉडी में इस तरह से फैले हुए होते हैं. नाउ इट कलेक्ट, इट कलेक्ट द लिम्फ और फ्लूइड फ्रॉम द से ऑल ओवर द बॉडी एंड टू कलेक्ट इट हियर द नोड्स. दिस इज द नोड्स. नेक के पास नोड्स काफी ज्यादा होते हैं, नेक के पास, आर्मपिट के पास और थाई के पास नोड्स यह काफी ज्यादा मात्रा में होते हैं, काफी ज्यादा संख्या में होते हैं. बिकॉज दिस लिम्फ नोड्स प्रेजेंट द लिम्फोसाइट्स सच एज WBC. नाउ इट ड्रेनेज आउट द लिम्फ एंड चेक आउट लिम्फ, चेक आउट द ब्लड विच कंटेन्स एजेंट्स. लिम्फ का काम होता है कि ब्लड में, ब्लड को चेक आउट करते रहना कि ब्लड में कोई एक्स्ट्रा जर्म तो नहीं बाहर से आ गए हैं, कोई माइक्रोब्स नहीं है. अगर माइक्रोब्स होते हैं तो वह लिम्फ तो पता कर, लिम्फोसाइट पता कर लेते हैं और उसे मारते हैं. तो लिम्फोसाइट्स आल्सो प्रोड्यूसेस इनसाइड द लिम्फ नोड्स एंड दिस लिम्फोसाइट्स अगेन इंटर्स इनटू द ब्लड फॉर किलिंग और फॉर क्लियरिंग द एक्स्ट्रा और माइक्रोब्स, माइक्रोब्स को बदल करने में मदद करते हैं. दिस नाउ फंक्शन ऑफ द लिम्फ, लिम्फ का काम क्या है इसको आप समझेंगे. पहला, लिम्फ किल्स द जर्म प्रेजेंट इन द ब्लड. ब्लड में जो भी माइक्रोब्स होते हैं उसे किल करने में मदद करते हैं. लिम्फ आल्सो अब्सॉर्ब द डाइजेस्टेड फैट फ्रॉम द इंटेस्टाइन. स्मॉल इंटेस्टाइन में आपने डाइजेस्ट में पढ़ा था कि स्मॉल इंटेस्टाइन में फैट का डाइजेशन होता है फैटी एसिड में और ग्लिसरॉल में. दिस फैटी एसिड डू नॉट डिफ्यूजेड थ्रू द सिंपल मेथड फ्रॉम द इंटेस्टाइन. सो दिस लिम्फ, दिस फैटी एसिड ऑब्जॉर्ब बाय द
लिम्फ कैपिलरीज, क्योंकि आप ये आपने पढ़े थे कि लिम्फ ब्लड वेसल्स के जो कैपिलरीज होते हैं वह स्मॉलर होते हैं, लिम्फ सॉरी ब्लड ब्लड कैपिलरीज के जो होल्स होते हैं वह स्मॉलर होते हैं देन द लिम्फ कैपिलरी। लिम्फ कैपिलरीज में होल जो होते हैं वो बड़े पोरस पोर्स होते हैं, बड़े होते हैं। उसी प्रकार फैटी एसिड का साइज जो है वह बड़ा होने के कारण यह ब्लड कैपिलरीज के द्वारा ऑब्जॉर्व नहीं हो पाते हैं, इसलिए वह ऑब्जॉर्व जो होते हैं वह लिम्फ कैपिलरीज के द्वारा होते हैं। इंटेस्टाइन से फैट को ऑब्जॉर्व करके लिम्फ कैपिलरीज के द्वारा ऑब्जॉर्व होकर के वह लिम्फ लिम्फेटिक सिस्टम के द्वारा फिर वह ब्लड में जाकर के फॉर्म हो जाते हैं। तो पहला दिस इज ऑब्जॉर्व द फैट्स फ्रॉम द इंटेस्टाइन, सेकेंड इट गेट्स द माइक्रोफर्ज इन द बॉडी एंड इट एक्ट्स एज ए गार्ड्स ऑफ द सेल, या गार्ड सेल का गार्ड के रूप में काम करते हैं। सो आई होप यू विल लर्न, यू रिवाइज एट होम एंड मेक द मेक श्योर द डू क्वेश्चन आंसर ऑफ दिस एक्सरसाइज। ओके, थैंक यू।